फ्रेंड, मैं आज आपको एक ऐसे बताऊंगा कि लिनोवो का एक सेट ख़राब हो गया है जिसमें मेरे फ्रेंड्स का निशांत का। तो आज सर्विस सेंटर से एक कस्टमर आए हैं, वो लिनोवो का जो मदरबोर्ड होता है उसको ख़राब वो चेंज कर रहे हैं। तो आज मैं देखता हूँ सामने प्रेजेंट में कि कैसे मदरबोर्ड को वो चेंज कर रहे हैं। अब वो खुद बोले कि मैं स्टेप स्टेप मैं बताऊँगा कि कैसे मदरबोर्ड ठीक होता है। तो देखिए, ये SSD, ये देखिए, ये SSD होता है। लोरा स्टोरेज है, वो SSD का है। ये क्या SSD देखिए, सुन है व्हाट इज ओके, रैम व्हाट आर दिस SSD स्टोरेज। ओके, 4GB रैम है। 512 देखिए SSD 512 चलिए। SSD देखे जा रहा है कैसे है हार्ड वाला SSD है। ये वायु होते पूरा लैपटॉप में कौन है प्रोसेस कैसे वो मदरबोर्ड को लगाते हैं। देखिए आप, डालिएगा उसके बाद बजट हो गया है थोड़ा जरूर उनका आगे ऐसा रहे। देखिए कैसा लगा देखो ना देखो लेनवो का है, आप ही से कुछ करें। मेरा लेंस वाला का इसका अच्छा है, ब्रांड वाला उसका दूसरा लेंगे देखिए नंबर 2 है उसका पूरा गेमिंग का परफॉर्मेंस तो हर तू सब के हार्ड लैपटॉप के दो रोड check look the process how to make this. I look this is why always using this is Wasim. अरे देसी का You say but what is this? You take a hand, what is this? पैनल Okay, बैक पैनल okay. ये न्यू है लिनोवो का, ये मदरबोर्ड न्यू लगेगा। से निकल गया लैपटॉप। ये जो ये सेक्शन इनका खराब हुआ है। होते हुए दोस्तों लेकिन न्यू देखिए न्यू अभी सील पैक न्यू अनबॉक्स हो रहा है मदरबोर्ड्स। बैटरी है गाने देख रहे यही मदरबोर्ड मदरबोर्ड वाला हल्का जो था वही होता है पूरा या है। और अपने से खराब एक और खराब दिया उसके वो क्या है वो लैपटॉप के बाप ये परफॉर्मेंस है लाने परफॉर्मेंस वो लैपटॉप के बाप पूरा म्यूट करो उसको करिया अरे कोई दिक्कत नहीं है। उसको म्यूट करने से नहीं दिख रहा कैसे करिया जाता थोड़ा क्वीन करता है पूरे देखो वीडियो बना के एडिट करना, ठीक है, एडिट करना तुम। खराब क्या चीज मदरबोर्ड कुछ खराबी नहीं कर रहा मदरबोर्ड अब लेके चल जाएगा वो लेके जाएगा ले ले इसको लेके बना जाएगा देगा वो ठीक कर देगा वो लेके जाएगा बना देगा न्यू मदरबोर्ड की बता मदरबोर्ड सकते फिक्स्ड। साला कितनी सी चीज के लिए पता था पैसा देख रहा पढ़ाया था ना जी वेलोट कोर्स में काफी कुछ का है ये कंप्यूटर का सीपीयू नहीं है, सीपीयू प्रोसेसर प्रोसेसर है। सेंट्रल प्रोसेस यूनिट अरे बाप व्हाट अबाउट दिस? लड़ा उसको खराब खराब मत कर देगा डिस्टर्ब काहे कर रहा है जी तू डिस्टर्ब नहीं करो क्रैश लगा देख रहा मेरा सारी Okay. अभी कॉलेज से पढ़ ले उसी पर को उठाने चुका रहा है केस है ये पूछा नहीं काहे कि पूरा ही सब क्या चीज़ है? थर्मल पेस्ट हाँ? पेस्ट थर्मल पेस्ट थर्मल पेस्ट। हां प्रोसेसर कूलिंग प्रोसेसर कूलिंग इसी से वहाँ पंखा लगा हुआ है मुझे ठंडा हवा जाएगा हवा उसमें जाएगा उसमें वहां ठंडा होगा चलिए भाई पाइपलाइन भी छाड़ा नहीं था यहाँ खुला था कैसे गंदा है ये अरे देखो पूरा चल गया है कहाँ चला है इसे गंदा अब की बात देख रहे हैं कि थोड़ा गलती जुड़वा दे रहा तार के बदले में मदरबोर्ड का कमाल है। मदरबोर्ड के साथ लैपटॉप भी गायब हम लोगों को पता है तो वीडियो कैमरा रखो बहुत गलत कर रहा है कि चलो हो गया आगे लाइट लग गया लाइट पहले चाहिए। लाइट जला पहले बूट करेगा लाइट से मतलब चलता पता ना किस में डिस्प्ले में लाइट नहीं जलता वही तो Look at this, RAM is complete the process. Just opening the laptops. मैं बताता हूँ कहीं I'll make a video in English, okay? थर्मल गैस चाहू वसीम पूजा नहीं किए थे, प्रसाद प्रसाद नहीं खिलाए थे ना। वसीम पूरा ए वसीम पूरा किया साला थर्मल गैस चाहू तेरा फिर तेरा इंजेक्शन दे लगा हम देख का फिर बोला था तो अच्छा है, हल नहीं तो मरवा जाएगा। अब होगा डाटा ली तो ले लूँ अंदर। अब डाल दीजिए घापा का पड़ेगा जब तक हो जाए लाइट देना जब डट्टा नहीं करोगे। ये रे कुछ होगा कमाल में डाल दे अरे बूट का राष्ट्रीय नंबर चला रहा है सॉफ्टवेयर फिट कर रहा है। तो ये गेस्ट यूजर करेगा टेस्ट यूजर बनाएगा एडमिनिस्ट्रेटर का अकाउंट समझे अब टेस्ट के बाद उसमें वो अपना सीरियल नंबर देगा